Hello students, so we are studying metals and non-metals. We have already covered a lot of topics in that. Now this is the last topic which is there in your syllabus, noble metals and alloys. So let's start with this topic. So basically, what is noble metal? So noble metals are the metal elements that resist oxidation, tarnish and corrosion during heating, casting or soldering, or when used in intraorals, like when some teeth, you know, कभी बाहर आ जाते तो उनको बाहर के अंदर की तरफ खींचने के लिए तो use किया जाता है noble metal होता है, because it does not have any reaction. Gold, platinum, so these are silver, they are comes in the noble metals. So first is noble metal are the metal elements that resist oxidation, tarnish and corrosion during heating, casting, soldering and when using intraoral. And in the example, actually, if you see, these are the noble metals. This is 45, 46, 47 and then 76, 77, 78, 79. These eight consist of noble metals. This is platinum, ruthenium, rhodium, palladium, silver, osmium, iridium, gold are the eight noble metals. This is their atomic number. More clearly you can see here. This is ruthenium 44, then rhodium 45, palladium 46, then silver 47, then osmium 76, iridium 77, platinum 78 and then finally gold 79. And if you have already seen the periodic table, this is their location exactly here. They are like in the, you know, they're the series in this transitioned metals. All they are here, eight noble metals. Let's start see one by one how it looks like and some important property it has. Like ruthenium, it is compatible with semiconductors processing techniques, so used in microchips and for a gained magneto resistive, you know, and read element for hard disk drives. So this is how it looks like. Semiconductors, microchips is where it finds its use. Ruthenium metal, you can see how it looks like, shines. Metal all have luster, I already studied it. And then comes rhodium. So this is how rhodium looks in a powder form. It looks little, you can see it's like little dark, but if you see it also has a good shine. So it is basically used in alloying agent for hardening and improving the corrosion resistance. And these alloys are used in furnace, winding, bushing for glass fibers, production, thermocouple elements, electrodes for aircraft, spark plugs, and laboratory crucibles. So this is rhodium and this is how it looks. Then palladium. It's mostly used in electronics. This is how it looks like. Shines. Cell phones, laptops, fax machines and more are like make use of palladium. And it is a multi-layer ceramic capacitors use palladium in their design. So a critical component in most electronic devices. So that's what is very critical, finds use in very critical things. So since it conducts electricity well, palladium is also used in connector plating. So here's this how it looks like. And then silver, you know, आप देखे होंगे घर में आपने, you know, इसके तो ज्वेलरीज भी बनती हैं, पायल पहनते हैं, अंगूठी पाँव में अंगूठी पेजनी, वो सब सिल्वर का रहता है. और सिल्वर का क्या है, सिल्वर और सिल्वर के जो अलॉय होते हैं वो कंस्ट्रक्शन ऑफ हाई क्वालिटी म्यूजिकल विंड इंस्ट्रूमेंट्स ऑफ मेनी टाइप्स यूज किए, जैसे ये आप यहाँ पे देख रहे कुछ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स. और सिल्वर कैटालिटिक प्रॉपर्टीज मेक इट आइडल यूज फॉर कैटलिस्ट इन ऑक्सीडेशन रिएक्शन के लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और ज्वेलरीज में भी ये यूज होता है बनाने.
और फिर है ओस्मियम। ओस्मियम टेट्राऑक्साइड जो हैज़ बीन यूज्ड इन फिंगर प्रिंट डिटेक्शन। ये देखो कैसा दिखता है, कैसा है वो देखिए, इसलिए मैंने आपको इमेज डाली ताकि आप इसको देख सकें। फिर है इरिडियम। इरिडियम देयर रेजिस्टेंस टू आर्क इरोजन मेक्स इरिडियम अलॉयज आइडल फॉर इलेक्ट्रिकल कंटैक्ट्स फॉर स्पार्क प्लग्स एंड इरिडियम बेस्ड स्पार्क प्लग्स आर पर्टिकुलरली यूज इन एविएशन। तो एविएशन में इसका बहुत यूज पाया जाता है इरिडियम का। तो ओस्मियम, इरिडियम और फिर है प्लैटिनियम। प्लैटिनियम इज अ नोबल एंड प्रीशियस मेटल मेकिंग दैट इट विल नॉट इजिली डिजॉल्व इन एनी सॉल्वेंट और इन रस्ट। ये भी बहुत शाइनिंग मेटल है। तो ये सब नोबल मेटल्स है। और सबसे नोबल मेटल जो आप देखते हैं वो गोल्ड है, रिंग्स होती हैं, या मंगलसूत्र पहना होगा घरों में माताओं ने, तो ये सब वो गोल्ड का बनता है। चेन पहनी होगी आपके पिताजी ने, तो ये सब वो गोल्ड का बनता है। क्यों? इट इज द वन ऑफ द लीस्ट रिएक्टिव केमिकल एलिमेंट एंड इज सॉलिड अंडर स्टैंडर्ड कंडीशंस। और जो गोल्ड है इज अनअफेक्टेड बाय ऑक्सीजन एट एनी टेम्परेचर, और ये डज नॉट रिएक्ट विद ओजोन ऑल्सो। और ये आपके टेक्स्ट बुक में लिखा हुआ है, आपके टेक्स्ट बुक आप रेफर कर सकते हैं। इसमें बताया गया कि कैसे कैरेट, 24 कैरेट गोल्ड, 22 कैरेट गोल्ड, उसका मतलब क्या है। इसको बोलते हैं व्हेन वी आस्ट रेट ऑफ गोल्ड इन गोल्ड शॉप इट ऑलवेज डिफर्स, है कि नहीं। गोल्ड का प्राइस कहीं कम है कहीं ज्यादा है, लेकिन वाई? गोल्ड इज अ नोबल मैटर इन नेचर, इट अकर्स इन एलिमेंट फॉर्म। 100% प्योर गोल्ड इज 24 कैरेट। प्योर गोल्ड इज सॉफ्ट, देयर फोर गोल्ड ऑर्नामेंट्स प्रिपेयर बाई प्योर गोल्ड में ब्रेक एंड बेंड ड्यू टू प्रेशर। हैंस गोल्ड स्मिथ एड स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ कॉपर और सिल्वर इन प्योर गोल्ड टू प्रिपेयर ऑर्नामेंट्स 22 कैरेट गोल्ड इज यूज। तो बहुत सिंपल है बेटा, मतलब बताया गया है कि प्योर गोल्ड है वो बहुत सॉफ्ट होता है नेचर से, तो उसको आप यूज करेंगे तो वो मेल्ट होने के चांसेस है उसके, मतलब वो आप टूटने के चांसेस है, इसलिए उसको हमेशा क्या किया जाता है, सिल्वर नहीं तो कॉपर के साथ उसको रखा जाता है ताकि वो उसकी मजबूती बनी रहे। और जो इन शॉर्ट अगर आप देखेंगे जो नोबल मेटल्स है कहाँ कहाँ यूज होते हैं, मतलब अगर आपको इन शॉर्ट में बताया जा रहा है, फटाफट बताओ हमको इसके यूजेस किधर किधर है। तो पहले तो इसका यूज अगर आप देखेंगे, रुथीनियम का है इलेक्ट्रिक स्विचेस में, रोहोडियम का है सर्च लाइट और रिफ्लेक्टर्स में, पैलेडियम का है पोल्यूशन कंट्रोल में यूज होता है, सिल्वर ज्वेलरीज में यूज होता है, ओस्मियम पेन पॉइंट्स जहां ओस्मियम से ही बनते हैं, इरिडियम स्पार्क प्लग्स में मेन यूज होता है। देखिए ये बाकी जगह भी यूज होता है, ये इसका मेन मेन यूज है। प्लैटिनियम लैबवेयर में यूज होता है, गोल्ड वापिस ज्वेलरीज में यूज होता है। तो इन शॉर्ट ये आप हमारे सब नोबल मेटल्स के यूजेस हैं। और इसके बाद एलॉय है जो हम नेक्स्ट क्लास में लेंगे, उसमें हम पढ़ेंगे कि एलॉय क्या है, वाई एलॉय, एलॉय की हमको जरूरत ही क्यों पड़ी, एग्जाम्पल्स ऑफ एलॉयज लेंगे, प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे, प्योर मेटल्स एंड एलॉय का डिफरेंस देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। तो आज की क्लास में हमारा मेन जो है ये है कि रुथीनियम, रोहोडियम, प्लैडियम, सिल्वर, ओस्मियम, इरिडियम और प्लैटिनम और गोल्ड, ये हमारे 8 नोबल मेटल्स हैं। और ये नोबल मेटल्स में हम कहाँ कहाँ इसका यूज होता है और ये दिखने में कैसे हैं वो भी आपने देखा। तो ये एक आपके रिवीजन के लिए, कैसे कैसे दिखते हैं और वो रुक और पीरियोडिक टेबल में वो कहाँ पर स्थित हैं, कहाँ पे उनकी पोजीशन है, वो भी हमने आज देखा। और ये सब है RuRHPdAgOsIrPtAu, इसका सिंबल्स हैं, एटॉमिक सिंबल्स। तो धन्यवाद, आज के लिए इतना ही।